जोठारे कि कुआपथर वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी एवं गस्टी विंड जितेबाला कि विंड स्पीड रहिबो 40 रु 50 किलोमीटर पर आवर। पाणीपाग को नहीं वर्तमान समय आसूची किसी बड़ सूचना आसूची बड़ वर्षा पुणी भिजिब ओडिशा पश्चिमा छड़ सहित ट्रपलाइन सक्रिय रही प्रभाव में आसंता कालीठू 23 तारिख पर्यंत राज्यर केतेक स्थान में वर्षा हेबे नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी कराई। तेबे पूर्वानुमान अनुसार राज्यर अर्धाधिक जिले में वर्षा हेबार संभावना रही बिजुली घड़घड़ी सहित कुआपथर माड़ हेबा नहीं किछि जिलागुड़ी ऑरेंज वार्निंग अलर्ट जारी होछि। ता सहित प्राय सबु जिलागुड़ी येलो वार्निंग जारी होछि। प्रबल वर्षा हेबा सहित बिजुली घड़घड़ी रे सम्मुखीन हेबाकु जाउछन्ति राज्यवासी। तेबे ट्रपलाइन प्रभाव रे वर्षा केते दिन जारी रहिबो ता सहित केउ जिलागुड़ी आज अलर्ट जारी कर दैछि से जिलागुड़ी करे केते मात्रा रे बिजुली घड़घड़ी जाकी वर्षार प्रभाव देखाजिबो संपूर्ण रिपोर्ट कोन होय चलंतु देखिबा। किंतु ता आगुर आपण माने वीडियो को लाइक करि नियंतु ता सहित चैनल को सब्सक्राइब करी एई वीडियोटी आपण माने केउन चीजर देखुचंती निहाती गोटिए कमेंट कर जणांतु। आसुछि बड़ वर्षा घड़घड़ी सह हेबो कुआपथर वर्षा झड़ वर्षा को नहीं आकलन करा जायछि। किछि स्थान में अति प्रबल वर्षा हेबा नहीं आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। 7 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करबा सहित 13 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी करिछि विभाग। बदलिबा पाणीपाग 3 दिन धरी राज्य में हालुका वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आज 21 तारिख जाए राज्यर उपकूल और उत्तर ओडिशा केतेक स्थान में हालुका वर्षा हेबो। मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर में हालुका वर्षा नहीं पूर्वानुमान जारी कर जायछि। ता सहित ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और संबलपुर में घड़घड़ी बिजुली सहित वर्षा को नहीं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। आसंता 22 तारिख बेलू राज्यर केउंझर और मयूरभंज पुणी 23 तारिख बेलू राज्यर अनुगुल ढेंकानाल कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर बालेश्वर मयूरभंज और केउंझर जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी होछि। एतिमध्यरु किछि जिलागुड़िक पवनर बेग बढ़िबो जहाँकि 40 रु 50 किलोमीटर रहिबा नहीं पूर्वानुमान जारी होछि। ता सहित बिजुली घड़घड़ी सांगक कुआपथर वर्षा को नहीं अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग।